हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं? आशा रखते हैं ये गौड़िया चिड़िया हैं और गिलहरी हैं। ये विलुप्त होती हुई चिड़िया आज देखने को मिली हैं और ये दाना चुनते हुए देखो, बीच बीच गिलहरी भी है, एक ऊपर डाली में चढ़ती हुई और एक ये नीचे। कितने चिड़िया हैं, गौरैया हैं, दाना चुनते हुए। अब तो 30-40 चिड़िया आ गई दाना चुनते हुए। उन्हीं के बीच में गिलहरी भी है। ये बहुत ही तालमेल है इनका।